लाइफ ऑफ ट्री। तो इस बेजान जमीन पर एक बीज गिर गया है, आस अपने उगने की वो एहसास दे गया है। इस बेजान जमीन पर एक बीज गिर गया है, आस उसके उगने की वो एहसास दे गया है। सावन के मौसम में वो मचल गया है, सावन के मौसम में वो मचल गया है। नई उमंगों के साथ वो जमीन से बाहर निकल आया है। इस आसमां को देखकर वो आगे बढ़ रहा है, अपनी शाखाओं को लंबा कर वो आसमां छू रहा है। और कुछ सालों बाद ये वृक्ष बन जाएगा, चलते राहगीरों को कुछ छांव दे जाएगा। बच्चे आकर पत्थर मार जाएंगे, कुछ गिरे हुए फल खा जाएंगे। और कुछ वर्ष ये वृक्ष ऐसे ही अपनी जिंदगी गुजार देगा और फिर इसे कोई काट ले जाएगा। बच्चे आकर पत्थर मार जाएंगे, कुछ गिरे हुए फल खा जाएंगे। कुछ वर्ष ये वृक्ष ऐसे ही गुजर जाएगा और फिर इसे कोई काट ले जाएगा। तो सूखी बल्लियां अपने पत्तियों को तरसेगी, शाखाओं पर बैठने वाली चिड़ियों को तरसेगी। अब तो ये बल्लियां बारिश की बूंदों से बढ़ भी ना पाएंगी। जड़ ही जिसकी कट चुकी, वो क्या जिंदा हो पाएगी। बल्लियों को अब तो आकार मिल चुके हैं, किसी के घर के खड़े पहरेदार बन चुके हैं। बल्लियों को अब तो आकार मिल चुके हैं, किसी के घर के खड़े पहरेदार बन चुके हैं। कोई किवाड़, कोई खिड़कियां और कोई पालने में बच्चे को सुला रहा है। कोई किवाड़, कोई खिड़कियां और कोई पालने में बच्चों को सुला रहा है। किसी पे गीता, किसी पर कुरान और किसी के पैरों पर बने वो खड़ाऊ के निशान। भगवान के माथे पर लगकर सुशोभित होता या दुल्हन की डोली को चार चांद लगाता। ऐसी ही महिमा इस वृक्ष की, जिसे नफरत ना आती, प्यार ना आता। कर्म ही एक योग इस वृक्ष को है आता। फिर कुछ सालों बाद ये घर टूट जाएगा, खड़े पहरेदार बिखर जाएंगे, वो रोशनदान, वो पीढ़ा सब टूट जाएगा। ठंडक में इंसानों को कुछ गर्मी दे जाएगा। सो ठंड में इंसानों को कुछ गर्मी दे जाएगा। जलकर भी ये वृक्ष अपने निशान काले रंगों में छोड़ जाएगा। जलकर भी ये वृक्ष अपने निशान काले रंगों में छोड़ जाएगा। और सिकड़ी में जलता वो वृक्ष एक सीख दे जाएगा। सिकड़ी में जलता वो वृक्ष एक सीख दे जाएगा और आखिरी वक्त में भी एक समय का खाना दे जाएगा। पर ये इंसान इस वृक्ष को समझ न पाएगा और हर सुबह उठकर एक वृक्ष काट ले आएगा। इस जीवन को जीवित रखने के लिए वृक्ष बचाएं, वृक्ष लगाएं।